आदाब अभिनंदन आभार। मैं हूं मानस और स्वागत है आपका एक बार फिर से सफरनामा में। दोस्तों ये वीडियो होने वाली है थोड़ी सी टेक्निकल, कि आज बेसिकली हम आप लोगों के लिए एक सोल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए लाए हैं, क्योंकि मोबाइल तो हम सब इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल लैपटॉप इन सबों की रिक्वायरमेंट हमारी बहुत ज़्यादा होती है। तो इसको रिपेयर करने के लिए एक मैं आप लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त एक वीडियो लाया हूँ। तो यहाँ पे आप अपने तरह के जो गैजेट्स होते हैं, जैसे कि मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया, उसको आप रिपेयर करवा सकते हैं, सर्विस करवा सकते हैं। तो आज मैं आया हूँ फिक्समैन पे, और इनकी लोकेशन पड़ती है विश्वास नगर शाहदरा में। तो चलिए देखते हैं अंदर, बात करते हैं यहाँ के मैनेजर से, देखते हैं क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, किस तरह से होती है, और कोई अगर करवाना चाहता है तो क्या चार्जेस वगैरह पड़ता है। दोस्तों मैं आ चुका हूँ फिक्समैन पे, और यहाँ पे मिलते हैं यहाँ के मैनेजर से। हेलो सर, कैसे हैं? बढ़िया सर। क्या शुभ नाम है सर आपका? रितेश पांडे। ओके, तो सर हमें अपनी कंपनी के बारे में बताइए, क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं यहाँ पर? फिक्समैन अभी इंडिया की मोस्ट लार्जेस्ट रिपेयर चेन सिस्टम है। अच्छा। ये पूरे ऑल ओवर इंडिया में 100+ सर्विस सेंटर है इसके। अभी करेंटली ये शॉप स्टार्ट हुआ है, 10 से 15 दिन हो गए। ओके। ये ऑल ब्रांड रिपेयर करती है। मार्केट में आईफोन, सैमसंग, ब्लैकबेरी, HTC, जितने भी ब्रांड है रनिंग में, सब ब्रांड को रिपेयर करती है। अच्छा। और उस पर वारंटी भी हम लोग देते हैं। तो जैसे आपका लिखा हुआ लैपटॉप और मोबाइल रिपेयरिंग है, तो लैपटॉप भी करते हैं आप लोग? लैपटॉप भी होता है रिपेयर, मोबाइल फ़ोन भी रिपेयर होता है जी, टैब भी होता है, आईपैड भी होता है। ओके। जैसे अगर मैं सर लोकल बात करूँ, लोकली जो रिपेयरिंग सेंटर्स होते हैं, लोकल जो शॉप्स होती हैं, तो उससे और आप में मतलब क्या डिफरेंस है? हमारे में है, हम 100% ओरिजिनल पार्ट लगाते हैं। अच्छा। हर पार्ट पे हमारी वारंटी है। ओके। और ग्लास रिपेयर करते हैं तो 6 मंथ की वारंटी होती है। अच्छा। 1 टाइम डैमेज रिप्लेसमेंट वारंटी है, जो मार्केट में कोई भी नहीं देता। अच्छा। इवन हम दे रहे हैं। मतलब आप जो भी पार्ट लगा रहे हैं सारा ऑथेंटिक और जेन्युइन होने वाला है, वो जेन्युइन, लोकल कोई भी नहीं। जैसे स्क्रीन वगैरह डैमेज हो जाता है मोबाइल्स वगैरह का, तो वो सारा ब्रांडेड होने वाला है इसमें। जी जी। अच्छा अच्छा। जो भी इलेक्ट्रॉनिक सारे ब्रांड के सारे मॉडल होने वाले हैं। जैसे मैं एप्पल वगैरह की बात करूँ तो भी आप रिपेयर कर देते हैं? ऑल एप्पल, ऑल सीरीज, ऑल मॉडल्स रिपेयर होते हैं। अच्छा। ये नहीं है कि मतलब हमारे जो टेक्नीशियन होते हैं सर्टिफाइड होते हैं, ट्रेंड होते हैं, एक्सपीरियंस होता है उनके इंडस्ट्री के बारे में, और ब्रांड पे रिपेयर कर चुके होते हैं। अच्छा। उन्हीं को कंपनी हायर करती है। अच्छा। उन्हीं को सेंटरों पे भेजती है। तो किसी को भी दोस्तों अपने गैजेट्स वगैरह को रिपेयर कराना हो, सर्विस करवाना हो, कोई प्रॉब्लम आ रही है, जैसे मोबाइल वगैरह में हो गया, स्मार्टफोन हो गया, लैपटॉप्स वगैरह हो गया, डेस्कटॉप हो गया, तो आप लोग सर से कांटेक्ट कर सकते हैं। होम सर्विस भी दे रखा है सर आपका? होम सर्विस या डोर टू डोर पिकअप एंड ड्रॉप की फैसिलिटी कंपनी देती है जी। और ऑनलाइन कस्टमर बुक भी कर सकता है। ऑनलाइन बुक करता है फिक्समैन.com पे, गूगल पे जाके वो। अच्छा, वेबसाइट भी दे रखी है आपकी? वेबसाइट जो है, ओके, उस पे वो ऑनलाइन बुक कर सकता है। हमारे जो भी कस्टमर केयर्स होते हैं या वो उनसे कांटेक्ट करते हैं जी। और पिकअप एंड ड्रॉप की फैसिलिटी जो है, अगर वो चाहिए कस्टमर को तो वो भी प्रोवाइड करती है कंपनी। अच्छा, मतलब वहाँ से आप पिक करवा के अपने जो सर्विस सेंटर है, हाँ, वहाँ पे आप रिपेयर करा के फिर आप वापस बैक करवाते हैं इसको? जी, जी, जी। ठीक है। तो जैसे अगर मैं चार्जेस की बात करूँ सर, जो मार्केट के जो चार्ज होते हैं और आपके चार्ज में, या सर्विस सेंटर का जो चार्ज होता है, मतलब उसमें क्या डिफरेंस क्या आ जाएगा? अगर कोई रिपेयर कराना चाहे तो आपको ही क्यों अप्रोच करे? नहीं, डिफरेंस ज़्यादा नहीं है। डिफरेंस ज़्यादा नहीं होता है जी। इवन थोड़ी सी मार्जिन होती है, बट ये है कि हम जो पार्ट देते हैं उसमें फेलियर अभी तक आता नहीं है। अच्छा, मतलब जो मार्केट में है वो उनकी कोई गारंटी नहीं वो होती। तो लोकली है बेसिकली। हाँ, उनकी कोई भी वो गारंटी सर्टिफिकेशन नहीं होगा। आपका जो है पूरा ऑथेंटिक और जेन्युइन सर्टिफिकेशन के साथ आप लोग काम करेंगे। ठीक है, तो ये डिफरेंस हो जाएगा दोस्तों नॉर्मल जो सर्विस सेंटर्स होते हैं और फिक्समैन में, मतलब ये एक मेजर डिफरेंस हो जाएगा। तो किसी को भी सर्विसेज लेना तो आप लोग इजीली ले सकते हैं यहाँ पर। तो सर का एक मैं लीफलेट यहाँ पे देख रहा हूँ, इसमें लिखा है कि ब्रोकन डैमेज, कैसा भी आपका फ़ोन हो, स्मार्टफोन हो, तो सर के पास सब कुछ फिक्स हो जाता है। देख सकते हैं आप लोग, तो हर तरह की सर्विस दे रखी है सर इसमें? हाँ जी। ओके। कोई जैसे महंगे फ़ोन होता है, आईफोन वगैरह, हाँ जी, अगर उनकी रिपेयर कॉस्ट महंगी पड़ रही है तो क्या कुछ फाइनेंस का भी ऑप्शन है आपके पास? फाइनेंस का है हमारे, ऑलरेडी हमने लेबल लगा रखा है, स्टिकर लगाया है। ओके। तो जो जितने भी महंगे कॉस्टली फ़ोन होते हैं तो उनका कॉस्टली ज़्यादा होता है रिपेयर कॉस्ट, तो उसके अकॉर्डिंग अगर वो कैपेबल नहीं होते हैं तो वो बजाज फाइनेंस से। अच्छा, रिपेयरिंग में भी फाइनेंस दे रखा है? हाँ जी, क्या बात है। किस भाई वो रिपेयर का मतलब हर तरीके से सहूलियत दे रखी है। अगर आप उसकी भी किस्तें बनवाना चाहें तो हर समय ऑप्शन दे रखा है, आप उसको भी बनवा सकते हैं। और यहाँ पे दे रखा है सर अप टू 30% ऑफ, ये लिखा हुआ है। ये इसका क्या मतलब है?
अभी ये रिपेयर पे अप टू 30% ऑफ चल रहा है, ये डिस्काउंट यहाँ मिल रहा है। अच्छा। अभी नया नया स्टोर खुला है। ओके। या वो ऑनलाइन और कोई कस्टमर बुक भी करता है तो उसको प्रोमो कोड मिलता है, प्रोमो अच्छा। कोड के अकॉर्डिंग वो डिस्काउंट भी ले सकता है। तो बेसिकली आप ऑनलाइन चाहिए, ऑनलाइन पे आप अपना प्रोमो कोड वगैरह ले करके हाँ। और यहाँ पे 30% तक का, अप टू 30% तक का डिस्काउंट आप लोग ले सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ऑप्शन रहेगा। मतलब अगर आप लोकल से बेटर है कि आप अपना फ़ोन या गैजेट वगैरह कुछ भी रिपेयर कराना तो फिक्स मैन से ही आप आकर के कराएं। और क्या क्या प्रोवाइड करते हैं सर आप लोग? जैसे मैं एक्सेसरीज देख रहा हूँ तो ये एक्सेसरीज भी सारी लगी हुई हैं। जो भी एक्सेसरीज होती हैं, टेम्पर ग्लास हो गया, जी जी, एलिमेंट्स हो गया, यूवी ग्लास जो होता है, हाँ, ईयरफोन हो गया, हेडफोन हो गया, ब्लूटूथ हो गया, ओके, ये सब कुछ यहाँ पे मिलता है, मिल जाता है। मतलब मोबाइल से रिलेटेड अगर कुछ भी एक्सेसरीज चाहिए, जो भी टेम्पर्ड ग्लास हो गया, मोबाइल कवर हो जाएगा, ये सारी चीज़ें, डेटा केबल वगैरह, ईयरफोन हो गया, ये सारा मतलब आपका ब्रांडेड है। जो भी आप ब्रांडेड रखते हैं, जो भी हम ब्रांडेड है, प्लस इनमें वारंटी मिलती है। ओके। तो इंटेक्स का है, आपका एमकैट का दे रखा है, जी। सारा, कोई भी लोकल यहाँ पे काम नहीं है। ठीक है, देख सकते हैं आप लोग ये जैसे एक्सेसरीज आप लोगों को चाहिए होगा, ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह हो गया, ईयरबड्स वगैरह हो गए, ये सारा चीज़ें आप लोग यहाँ पे मिलने वाला है। दोस्तों जैसे कि नाम दे रहा है फिक्स मैन, तो हर चीज़ यहाँ पे फिक्स हो जाती है। और मोबाइल गैजेट से रिलेटेड आप लोगों को कुछ भी रिपेयर कराना हो तो सारी चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप लोग, जैसे इन लोगों का ये पूरा काम हो रखा है यहाँ पर, ये देख लीजिए इस तरह से पूरा वर्किंग होती है। ये हम चल रहे हैं सर के सर्विस सेंटर डिपार्टमेंट में। ये हमारे टेक्नीशियन है जी जी। और ये अभी फ़ोन रिपेयर कर रहे हैं। अच्छा, इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसमें भी सर डेड फ़ोन आया है, अब इसमें ये फ़ोन डेड हो चुका अच्छा है। अच्छा, तो ये रिपेयर के लिए आया है। तो इसका अभी ये डायग्नोस करेंगे, तो उसमें चेक करेंगे कि इसमें एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है, किससे ये मतलब डेड हुआ है। ठीक है, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सारे टूल वगैरह भैया के पास रखे हुए, जो भी मशीनरी वगैरह होती है। और देख सकते हैं कितना प्रॉपर काम यहाँ पे हो रहा है, ग्लव्स वगैरह पहन करके, तो कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी। पूरी सेफ्टी के साथ यहाँ पे काम किया जाता है। जैसे सैमसंग का कोई मोबाइल हो गया, बैटरी चेंज करना है या स्क्रीन रिप्लेसमेंट होती है, तो आप लोग मतलब पार्ट्स तो कंपनी से ही लेना पड़ता है। वो कंपनी ही देती है, वो कंपनी प्रोवाइड करती है ना। अगर हमारे पास नहीं होता है इन्वेंट्री में, तो हम रिक्वेस्ट डालते हैं कंपनी को। अच्छा। कंपनी 24 आवर्स से पहले ही ओके दे देती है। तो उसके हिसाब से फिर आप कस्टमर को मतलब इन्फॉर्म कर देते हैं कि कितने टाइम में कोई भी मोबाइल वगैरह रिपेयर होने वाला है। इन केस ऐसी प्रॉब्लम आती है, अदरवाइज ऐसी प्रॉब्लम आती है, हमारी इन्वेंट्री में ऑलरेडी अपलोड सारा पार्ट्स वगैरह होता तो आप लोग कर देते हैं। जैसे कोई भी मोबाइल आता है सर रिपेयर के लिए, कुछ भी प्रॉब्लम होती है, तो कितने मिनिमम टाइम में हो जाता है? एक्चुअली अगर इंस्टेंट है तो इंस्टेंट भी कर देते हैं आप लोग? हाँ, इंस्टेंट हैंड टू हैंड भी हमारा। अच्छा, हैंड टू हैंड भी दे देते हैं आप? अगर इन केस होता है कि जैसे पार्ट नहीं होता है तो उसके लिए कस्टमर को थोड़ा टाइम दिया जाता है। मतलब मैक्सिमम हमारा 24 आवर्स का टाइड है। अच्छा, मैक्सिमम है, मतलब एक दिन में आप करके दे ही देंगे वापस? क्या बात है। तो ये देखते हैं यहाँ पर भैया चेक कर रहे हैं पूरा जो है मोबाइल डेड क्यों है, क्या रीज़न है। तो ये पूरी चेकिंग यहाँ पर इस तरह से होती है, इस तरह से पूरी वर्किंग होती है सर्विस सेंटर्स में। देख सकते हैं आप लोग। सर BST1 Pro है ये, जो भी ग्लास रिपेयर होता है। हाँ जी जी। तो इसमें जैसे ग्लास को सेपरेटर होता है, पंचिंग करता है। सेकंड जो बबल आ जाते हैं ग्लास में, जी जी, वो बबल के लिए होता है। अच्छा, बबल निकाल देगा। बबल भी होता है। अच्छा, ये ऑटोमेटिक ये मार्केट में आपको नहीं मिलेगा। नहीं मिलेगा, ये ठीक बात है। फिक्समैन का हर स्टोर पे है। ओके। तो देख सकते हैं दोस्तों प्रॉपर यहाँ पे डिवाइसेस, मशीनरी वगैरह सब रखी हुई है। प्रॉपर जेन्युइन काम यहाँ पे होने वाला है, प्रॉपर ऑथेंटिसिटी के साथ यहाँ पे पूरा काम आप लोगों को मिलेगा रिपेयरिंग का। चाहे वो लैपटॉप हो, चाहे मोबाइल की बात करूँ, कोई भी गैजेट आप रिपेयर कराना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं फिक्स मैन पे। सर जैसे कोई भी मोबाइल रिपेयर आपसे कराता है तो कुछ वारंटी वगैरह होती है उसकी? वारंटी हम बताते भी कस्टमर को, ऑलरेडी हमने लगा रखा है स्टिकर इसका। जी जी। ये 19 डेज का है। ये टच के लिए है। अच्छा। टच एंड LCD के लिए है। और 6 मंथ होती है जो ग्लास रिपेयर होता है। अच्छा, 1 टाइम डैमेज रिप्लेसमेंट भी होता है। ओके। इवन ग्लास में मतलब अगर कोई स्क्रीन वगैरह चेंज कराता है तो 90 डेज की वारंटी आप उसकी टच? ओनली अगर ग्लास चेंज करवाता है तो 6 मंथ का है। अच्छा। और टच एंड LCD जो फोल्डर चेंज करवाता है उसमें 90 डेज। उसमें 90 डेज का दे रखा है। तो मतलब देख सकते हैं पूरी गारंटी के साथ यहाँ पे काम होने वाला है। कि यही चीज़ अगर आप कोई लोकली कराते हैं तो लोकली में कोई गारंटी नहीं देता? विद GST बिल हम देते हैं। अच्छा, बिल के साथ रहेगा? बिल के साथ। तो पूरी ऑथेंटिसिटी के साथ यहाँ पे काम होने वाला है। देख सकते हैं आप लोग। कोई आपसे कांटेक्ट करना चाहे तो कैसे कांटेक्ट कर सकता है? अगर वो कांटेक्ट करना चाहता है, रिपेयर करवाना है उसको, तो डायरेक्टली गूगल पे सर्च करता है। जैसे fixman.com पे जाता है ना, जी जी, तो वहाँ से स्टोर फ्रेंचाइजी का भी ऑप्शन होता है। कि अच्छा। अगर किसी को फ्रेंचाइजी लेना है तो वो भी उसमें ऑप्शन आता है। 2-3 ऑप्शन आते हैं उसमें। तो अगर मैं बात करूँ दिल्ली में मतलब कहाँ कहाँ स्टोर दे रखे हैं आपके?
अभी एक यहाँ विश्वास नगर में करंटली चल रहा है। ठीक है। जनकपुरी में है। जनकपुरी में। हाँ ओके। और 2-3 और स्टोर है। मतलब अभी एक्सपेंड कर रहे हैं आप हाँ। बेसिकली, धीरे धीरे आपकी फ्रेंचाइजीज वगैरह खुल रही हैं। CR पार्क में भी है। ओके। तो नियर बाय अपनी लोकेशन के हिसाब से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं सर से। रोहिणी और में भी है। अच्छा, और स्क्रीन पे जो नंबर चल रहा है तो उसके लिए आप बात कर लीजिए, आपको पूरी गाइडेंस, पूरी हेल्प मिलेगी। फ़ोन भी मिलता है यहाँ पे। अच्छा, रिफर्बिश फ़ोन भी मिलता है। रिफर्बिश फ़ोन का भी है। अच्छा। ब्रांडेड जितने भी ब्रांडेड आईफोन भी है। ओके। सैमसंग है, MI के है, सारी। सर जैसे आपने बताया कि आप लोग पिकअप करवा लेते हैं घर से मोबाइल वगैरह, हाँ। तो कितनी डिस्टेंस पे आप लोग मतलब करते हैं ये? 5-6 किलोमीटर का रेंज होता है। 5-6 किलोमीटर की रेंज में अगर कोई आता है किसी का एड्रेस वगैरह, अगर उससे ज़्यादा होता है तो कंपनी उसका अरेंज कराती है। अच्छा। बट हमारी दूरी का ये लिमिट नहीं है कि भाई इतने दूर का ही लेना है। जी जी। इनका जो स्टोर का होता है वो 5-6 किलोमीटर का होता जी। है। अगर उससे ज़्यादा का डिस्टेंस होता है तो कंपनी प्रोवाइड कराती है पिकअप के लिए, और वो पिकअप करके इनके यहाँ सबमिट कराती है। ये तो अगर हमारे किसी को कॉल करना है तो वो डायरेक्टली जो कस्टमर केयर नंबर है वहाँ पे कॉल करके कस्टमर केयर पे वो कॉल कर सकता है। कस्टमर केयर पे डायरेक्टली अपना वो कर सकता है, बुक ठीक है करा सर। सकता है। डायरेक्टली सर से कांटेक्ट कर सकता है। ये एज अ फ्रेंचाइजी है, स्टोर मैनेजर भी है। जी जी। यही यहाँ पे मिलेंगे। अच्छा, तो सर मिलेंगे यहाँ पर जी, ज़्यादातर। जी, क्या जी। शो नाम है सर आपका? सर मेरा नाम गुरविंदर सिंह है। गुरविंदर सर हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पर आते हैं, नियर बाई हैं विश्वास नगर के या शाहदरा के, तो आप लोग स्टोर पे आ सकते हैं। गुरविंदर सर यहाँ पे मिलने वाले हैं आप लोग को, तो प्रॉपर सर्विस सारी चीज़ें आप लोग को यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे ये। 100% जेन्युइन। ठीक है सर। नियर बाय मेट्रो स्टेशन कृष्णा नगर पड़ेगा। अच्छा कृष्णा नगर से आप आगे आके 60 फुटा रोड पे हमारे स्टोर, जी। अपोजिट कैनरा बैंक पड़ता है। अच्छा, कैनरा सामने बैंक आप इधर दे देखोगे, रखा कैनरा है, बैंक ये के सामने सामने। कैनरा बैंक है, देख सकते हैं आप लोग। हाँ। तो इसके जस्ट अपोजिट में ही ये सर की यहाँ पर शोरूम दे रखा है, तो किसी को भी आना हो तो आप इजीली लोकेट यहाँ पर करके आ आ सकते हैं। और टाइमिंग क्या होती है सर अगर कोई आना चाहे टाइमिंग तो? 10 to 10 है हमारा। 10 to 10 AM to 10 PM। अच्छा, रात के 10 बजे तक। हाँ जी। 7 डेज वर्किंग है। 7 डे है अभी तो। ओके। तो ये फिक्स मैन का कॉन्टैक्ट डिटेल दे रखा है, एड्रेस वगैरह भी है, तो किसी को भी कॉन्टैक्ट करना हो तो आप लोग इजीली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। दोस्तों ये कुछ आप लोगों को सर्विसेज हमने दिखाई फिक्स मैन की, मतलब कितनी ज़बरदस्त सर्विसेज है यार। कोई भी आप लोगों को मोबाइल से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही हो, लैपटॉप से आ रही हो, कोई भी गैजेट में कोई भी इशू आ रहा हो, तो आप लोग फिक्स मैन पे ले आकर के उसको इजीली फिक्स करवा सकते हैं, और बहुत ही रीजनेबल रेट में। और भाई जो पार्ट्स पड़ेंगे सारे जेन्युइन और ऑथेंटिक पार्ट पड़ने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए काफी हेल्पफुल होगी, पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक लाइक दबा देना, कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है। और जो भी मेरे चैनल पे नए जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे भाई एक लाल कलर का बटन होता है उसको दबा दो, उसके बगल में घंटी का ऑप्शन होता है, तो टर्न करके उसको मार दिया करिए। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, सावधान ना करिए और यूं ही मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए सफरनामा। धन्यवाद।